महाकुंभ 2025 के दौरान भारतीय रेलवे लगभग 3000 स्पेशल ट्रेनें चलाएगा। बता दें, रेलवे मंत्री अश्विनी वैष्णव ने मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ को पत्र भेजकर इस योजना की जानकारी दी है। पत्र के साथ विकास कार्यों की फोटो भी संलग्न की गई है। इसमें 10,100 नियमित ट्रेनों के अलावा 2,917 स्पेशल ट्रेनें चलाने की बात की गई है। कुल मिलाकर रेलवे 13,017 ट्रेनें चलाएगा, जो 2019 के कुंभ से अधिक हैं। इसमें 700 लंबी दूरी की ट्रेनें भी शामिल हैं, जो गुवाहाटी, मुंबई, पुणे, चेन्नई, रांची, पटना आदि शहरों के लिए चलेंगी। बने रहे प्रदेश टुडे वीडियो न्यूज़ के साथ। धन्यवाद।